एजेड अंकल, बहुत ही एजेड अंकल, बिल्कुल रैंडमली उनका अपना होटल था, उन्होंने खुद ही इंडिया की बात निकाली। जब इंडिया की बात निकाली तो कहने लगे, मेरी मदर से कहने लगे कि आप भूल जाइए वो जो 90s में इंडिया था ना, अब वो इंडिया नहीं रहा है। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे। मैं हूँ हरिका अली और मेरे साथ हैं तारिक नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे। दोस्तों जहाँ रहे हैं खुश रहें, माँ बाप का ख्याल करें, क्योंकि माँ बाप तो सभी कुछ है। आज की हमारी वीडियो, आज की हमारी वीडियो है संदीप महेश्वरी जी से रिलेटेड। स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को, लेट्स स्टार्ट। ओके गाइस, वीडियो का टाइटल है 10 बेस्ट व्हिच इज दैट आई हैव विजिटेड एफटी कामिया जानी का रिलेटेड। सो स्टार्ट करते हैं, जानी की वीडियो है तो जल्दी स्टार्ट करते हैं। आई लव बीचेस, आई थिंक देयर इज समथिंग वेरी मैजिकल अबाउट वॉकिंग ऑन द सॉफ्ट सैंड व्हाइल द बीच वेव्स कैरेस योर फीट। सो टुडे आई एम गोना टेल यू अबाउट द टॉप 10 बीचेस आई हैव बीन टू टिल डेट। Nanggyeong Island Beach in Koh Samui. The best part? Well, here on this island, there's this gorgeous sand strip in between two oceans where you can chill or play. The enticing aquamarine waters, the white sand and the picturesque rocks set the perfect scene for any island lover. Well, if you've been to South Goa, you know how gorgeous those beaches are. My favorite one is from my recent stay at Calvilla Beach Resort, where I could just walk by to the sea from my room. Strolling at the Varka Beach, which is surrounded by lush palm trees, is quite a peaceful experience. Mauritius is one of those places where you will see less of locals and more of tourists. While one would think of islands as pristine blue waters and white sand, I am baffled by the amount of greenery this tropical island has to offer. While all the beaches here are beautiful, you can explore the unique adventure activity that is an underwater scooter. Back home in India, Radhanagar Beach at Havelock Island is very pretty and is rated as one of the best beaches in Asia. You can swim, picnic or just watch the gorgeous sun melt into the ocean right in front of you. Talking of sunsets, nothing beats the Northern Territory of Australia, and one of the first things to do in Darwin is to visit the Mindil Beach. It's a bustling beach and hundreds of tourists come here to see the gorgeous sunset. An added perk is shopping at the Mindil Beach Night Market, which the locals take pride in. I still remember the sunset I witnessed here, and trust me, it's been the best I have seen till date. And honestly, talking of Australia, one just can't miss out on the amazing beaches of Gold Coast. Dhanushkodi Beach in Rameshwaram has nature's best and worst to offer. On one side is the quiet and calm Bay of Bengal, but on the other side is the ferocious Indian Ocean. They both meet at Dhanushkodi, which is the southernmost tip of Rameshwaram. In 1964, a terrific cyclone storm took place and washed out the entire city of Dhanushkodi, killing over 2,000 people.
जनाब बेस्ट बीचेस। अच्छा मैं ये समझ रहा था, एक बात मुझे पहले पूछनी है अपने व्यूअर से, इंडिया में 10 बीचेस तो होंगे ना, बेशुमार होंगे, तो मुझे ऐसा लगा कि इंडिया के बीचेस है सारे, मुझे भी ऐसा लगा था, अबू धाबी, मॉरिशस, ऑस्ट्रेलिया, दुनिया के सबसे, लेकिन वाकई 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 बहुत खूबसूरत। आपको सबसे ज़्यादा कौन सा लगा अच्छा? अभी तक मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छा लगता था वो मुझे लगता था मालदीव्स, और मॉरिशस वाला भी देखा हुआ था, लेकिन एक बीच में उन्होंने मरीना करके जो दिखाया ना, जिस जहाँ पे आप कह रहे थे चॉकलेट्स की तरह के वो बने पहाड़ और यूरोप वाला वो मुझे बड़ा अमेजिंग, मुझे भी अच्छा, बीच के साथ साथ पहाड़ माउंटेन और बिल्कुल बीच के साथ, अच्छा सारे जितने भी बीचेस हमने देखे, हाँ जितने भी बीचेस हमने देखे, क्या फीचर्स, मतलब उनकी जो खदो खाल बने हुए हैं, जिस तरीके से वो बीच में फैले हुए हैं, किसी के कुछ मतलब एक तरीके से किसी के कुछ के बीचेस देखे हैं, तो सब अपने एक दूसरे से बहुत हट करते हैं, बहुत डिफरेंट है। आप बताएं। मैं तो ये कहूँगा कि कुदरत ने बहुत ही खूबसूरत दुनिया को बनाया है इंसान के लिए, इंसान के लिए दुनिया को बहुत खूबसूरत बनाया कुदरत ने, और हम अपनी ही इस ज़मीन को, इस धरती को, इस अर्थ को इतना ही साफ सुथरा रखें, हम इंसान इसको गंदा ना करें, मैं तो ये कहूँगा। मैं तो ये कि इंसान को इस धरती को खूबसूरत रखना चाहिए। अक्सर हम ऐसे पॉइंट्स पे जाते हैं, बीचेस पे जाते हैं, कहीं भी पिकनिक पॉइंट पे जाते हैं, तो हम अक्सर खाली बॉटल्स फेंक देते हैं, अक्सर मतलब कि अपने असरात छोड़ देते हैं। अगर किसी जगह बीच पे हम देखते हैं कि इंसानी फैलाया हुआ कचरा, रैपर्स, ये सारी चीज़ें पड़ी होती हैं, तो हमें वो चीज़ नेचुरल नहीं लगती, कुदरती नहीं लगती, खूबसूरत नहीं लगती। तो हमें चाहिए कि हम अगर कहीं जाएं तो वापसी ही उसी शॉपर में इतना सामान होता है, जब वो खा पी लिया जाता है तो इतना हो जाएगा कचरा, तो थोड़ा सा कचरा जो है ना लपेट लपूट के वापस लाया करें, ताकि कुदरत की जो ये नेचुरल खूबसूरती है। अच्छा मॉरिशस में बड़ा अच्छा इंतज़ाम किया गया इन्होंने, मतलब साहिल के पानी के ऊपर ही उन्होंने जो मॉरिशस बहुत फेमस है, बहुत ज़्यादा, और मालदीव्स, लेकिन बाकी मैं हैरान हूँ, बाकी बीचेस पे मेरी नज़र नहीं पड़ी पहले कभी, या मैंने अच्छा अंडमान और निकोबार की भी अगर मैं बात करूँ, अपने आप में बहुत ब्यूटीफुल, बहुत खूबसूरत है, मतलब हमने कुछ वीडियोज़ भी देखी कि कुछ प्रोजेक्ट्स करने की कोशिश की जा रही है, कुछ चीज़ों की बातचीत भी चल रही है वहाँ पे भी, इंटरनेट वगैरह की सहूलियात को बचाने की, मिलिट्री को बचाने की कोशिश की जा रही है। तो मैं ये कह रही हूँ इतना खूबसूरत हिस्सा, इतना खूबसूरत बीच है वो, कि अपने आप में बिल्कुल, यानी कि एक यूरोप का जो मैंने बीच देखा, और अगर मैं कंपेयर करूं दोनों को, तो मुझे 19-20 भी नहीं लग रहा। आपको पता है कई कंट्री ऐसी हैं जो कुछ भी नहीं उगाते, कुछ भी नहीं बनाते, कुदरत ने उन्हें जो खूबसूरती दी है सिर्फ उसी से कमाते हैं। कई कंट्री ऐसे हैं जिसमें ये मालदीव हो गए, मॉरिशस हो गए, ये भी हैं, पूरी दुनिया ही आती है। दुबई का क्या है, दुबई ने क्या बनाया, दुबई में कोई फैक्ट्रियाँ थोड़ी है, दुबई में कोई कारखाने थोड़ी है, दुबई में कोई इंफ्रास्ट्रक्चर थोड़ी, दुबई में डेवलपमेंट है। दुबई एक तरह से पूरी दुनिया के लिए एक तरह से क्या कहूँगा, शोशा है, शॉपिंग प्लेस है और होटलिंग है, शोशा ज़्यादा है, लोग जो बहुत ज़्यादा दुबई जाते हैं उनसे आप पूछें तो वहाँ पे कुछ नेचुरल ब्यूटी नहीं है देखने को, नहीं है ग्रीनरी, नहीं है वहाँ पे, सब्जा नहीं है वहाँ पे, अच्छा जहाँ पे नेचुरल ब्यूटी हो वहाँ पर इस तरह की सुविधाएं हो, तो और मजीद दोबाला हो जाए तो लोग आएंगे। यही चीज़ है कि जिस मुल्क में भी ये चीज़ें हैं, हमारे वहाँ भी हैं, इंडिया में भी है, हर मुल्क में होती है कहीं ना कहीं किसी न किसी लेवल पर, तो वहाँ पर सहूलतें, होटल और इंतजाम और सिक्योरिटी, ये सारी चीज़ें, फूड अच्छे से अच्छा हो, हर तरह का फूड हो, हर कंट्री के बंदे के लिए वहाँ एक फूड तैयार हो जाया करे। आपको पता है मालदीव्स के हवाले से हमारे यहाँ बहुत फेमस है कि थोड़े से मतलब वेल्दी लोग जो होते हैं, एक्टर एक्ट्रेसेस की बात कर लेते हैं, हमारे यहाँ ज़्यादातर मैंने देखा है शादी हुई और मालदीव्स पहुँच जाते हैं, हमारे यहाँ उनके यहाँ एक रवायत कह लें, परंपरा हो चुका है, रवायत हो चुका है अमीरों के लिए, और यकीन करें वहाँ का खर्चा बहुत कॉस्टली है। जबकि मैं ही कहूँ कि हम अपने पाकिस्तान में ही या इंडिया पे ही अगर हम नज़र डालें, इंडिया में इतनी भी चीज़ें, इंडिया में तो क्या ज़रूरत पड़ी है हम दूसरे मुल्कों में जाएं, क्या ज़रूरत पड़ी है हम वहाँ जाएं, इतना 20-25 लाख रुपए लगा कर घूम कर आ जाएं। बस वही है कि उन्होंने उसको अच्छे से इंतजाम किए, और एक और चीज़ है कि कुछ अरसे पहले चले जाएँ, शायद 90s के दौर में पाकिस्तान की मूवीज़ वहाँ बनती थी, मतलब हर मूवी वाला वहाँ जाके मूवी बनाता था, श्रीलंका में बनाता था, मालदीव में बनाता था, यहाँ जाके जहाँ पे बीचेस हैं वहाँ पे पूरी स्टोरियाँ वहाँ की होती थी। तो मतलब अक्सर मुझे मतलब ये चीज़ याद है 1995, 1994, 1998 तो अक्सर मूवीज़ वहाँ बनती थी ब्यूटी की वजह से। तो एक चीज़ और हैरान कन,
कि कामिया जानी इन सब जगहों पे गई हुई है। आप तो ड्यूरिंग द वीडियो बहुत हैरान हो रहे थे। मैं मतलब इन्होंने सारे बीचेस देखे मैं अपनी आंखों से। अच्छा इंडिया के हवाले शी इज वेरी क्या लकी शी इज वेरी लकी। अच्छा इंडिया के हवाले से थोड़ी सी अगर हम बात करें, पाकिस्तान में तो फिर भी हमने ब्यूटी को इतना शोकेस नहीं किया, ब्यूटी के ऊपर इतना खर्चा नहीं करा, ये कह लें उधर हमने इतनी सुविधाएँ नहीं दी। जो लोग जाते भी हैं तो उनके साथ भी बड़े ही मसले मसाइल हुए कि दूसरे खौफजदा हो गए। जो हमारी प्लेसेस थी जो बड़ी मशहूर थी, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, तो बिल्कुल एक तरीके से डिफेम हो गया, बदनाम हो गया पूरी दुनिया में। लेकिन फिर भी इंडिया की बात करूँ अगर मैं, तो उनके समंदर हमने देखे हैं, उनके बीचेस हमने देखे हैं, उनकी बहुत सारी ग्रीनरी वाली जगहें हमने देखी हैं, हिल स्टेशन हमने देखे हैं, फिर भी बहुत अच्छे से रखा है उन्होंने, बहुत बेहतर। अभी कल परसों ही किसी से बात हो रही थी तो हमारे यहाँ ना इंडिया की ज़्यादा तारीफ मतलब नहीं करते लोग, इतना पसंद नहीं करते। तो बहुत ही एजी डंकल बिल्कुल रैंडमली उनका अपना होटल था, उन्होंने खुद ही इंडिया की बात निकाली। जब इंडिया की बात निकाली तो कहने लगी, मेरी मदर से कहने लगी कि आप भूल जाइए वो जो 90s में इंडिया था ना, अब वो इंडिया नहीं रहा है। इस पे तो कोई शक इंडिया, अब आप जाके इंडिया की एक दफ़ा छवि देखें, बहुत चेंज हो चुकी है। इंडिया बड़ा एडवांस हो चुका है, पाकिस्तान इंडिया की नस्बत बहुत पीछे रह चुका है। मैं इतना हैरान हुई हूँ उनकी ये बात सुन के। मैंने कहा एक आम से मिडिल क्लास से लोअर क्लास से अंकल जिनको इतनी हाउलों पता भी नहीं होगा, पता मुझे लग भी नहीं रहता इतनी नॉलेज होगी, इतना पता होगा, इतनी वीडियोस देखते होंगे, लेकिन मैं हैरान हूँ उन तक इतनी नॉलेज है, उन तक को इतना पता है। देखें इसमें कोई भी शक नहीं है कि वाकई बहुत फ़र्क आ चुका है, लेकिन ये बात भी है कि बहुत कम लोग इसको जानते हैं। कई लोग अभी तक वही जो ज़्यादातर नॉलेज नहीं है तो वो यही समझते हैं कि इंडिया बहुत बड़ा है, इंडिया में बहुत गुर्बत है, इंडिया में बहुत परेशानी है, हमसे ज़्यादा परेशानी है। लेकिन अब लोग चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं, इंडिया का नाम लेकर इंडिया को डिस्कस कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो बात हो रही थी बहुत ही खूबसूरत बीचेस की, तो बहुत अच्छा लगा, बहुत ही खूबसूरत ये धरती, बहुत खूबसूरत है आज मैंने देखा। तो दोबारा किसी और वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी, जब तक के लिए।